हेलो गाइस, मेरा नाम है आकाश और आज हम करेंगे इस फ्लिपकार्ट ट्रिमर के क्विक अनबॉक्सिंग। तो बिना टाइम गवा के वीडियो को शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां से चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस, यही है वो वाला पार्सल जो मुझे फ्लिपकार्ट से रिसीव हुआ है। तो चलिए इस ट्रिमर को अनबॉक्स कर लेते हैं जो फ्लिपकार्ट का है, स्मार्ट बाई ट्रिमर। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले हम काट लेंगे इस तरीके से। इसके बाद यहाँ से काटेंगे। अंदर हमें ये वाला बॉक्स मिल जाता है जिसमें लिखा है फ्लिपकार्ट स्मार्ट बाई। इसे हम खोल लेते हैं। इसको बबल रैप है और इसमें से हमें एक बिल मिल जाता है। जैसे साइड कर लेते हैं इस बबल रैप को भी और इस डब्बे को भी। तो मेन कंटेंट असल में यही है गाइस, ये फ्लिपकार्ट का स्मार्ट बाई का। तो इसे भी खोल लेते हैं। पहले यहाँ से सील ब्रेक करना पड़ेगा। तो ये है प्रोडक्ट, ये है प्रोडक्ट, देख सकते हो आप। ये है वो वाला प्रोडक्ट। चलिए इसको एक एक करके हटाते हैं। ये है उसका एक वारंटी कार्ड और इसमें हमें मिल जाता है वो वाला ट्रिमर। तो हम करते हैं। इसमें आपको मिल जाता है कुछ 4 ब्लेड। ये 4 ब्लेड आपको मिल जाता है। ये उसका चार्जर, इसका मैनुअल ब्लेड और ये मिल जाता है आपका प्रोडक्ट आपको। और ये है इसका कुछ यूजिंग मैनुअल। तो सबको साइड कर लेते हैं, इसे देख लेते हैं। और गाइस, ट्रिमर बहुत ही प्रीमियम लगता है हाथ में पकड़कर। इसका यूज़ भी अच्छा होगा। फ्लिपकार्ट का स्मार्ट बाई ट्रिमर है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक और वीडियो में।